हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वीवो फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब ऊपर सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है रीसेट। तो जैसे ही रीसेट लिखेंगे तो रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन आ जाएगा, इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन है, इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने से क्या होगा, फ़ोन की पूरी सेटिंग रीसेट हो जाएगी, नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगी। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा और फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी। तो इस ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। अब लॉक स्क्रीन का जो पैटर्न या पासवर्ड है उसे डालकर रीसेट कर देना है। तो इतना हम कर लेते हैं और बैक आते हैं। अब देखिए होम स्क्रीन पर आना है और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे, देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही फिर से क्लिक करेंगे तो फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे कुछ भी डिलीट नहीं होगा और फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी। फिर आप अपने फ़ोन को यूज कर सकते हैं, आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगा। अब गाइस, अगर आपके फ़ोन में सेटिंग से अपडेट आता है तो आप सेटिंग में जाकर एक बार चेक कर लेना अपडेट आया है कि नहीं। अगर अपडेट आया रहेगा तो अपडेट कर लेना, फिर आपके फ़ोन में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस तरह से ही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।